नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में जिसका नाम है साहित्य सौंदर्य। साहित्य सौंदर्य में आज हम पद्माकर द्वारा रचित कविता गोकुल के कुल के गली के गोप पढ़ने जा रहे हैं। इस कविता की पृष्ठभूमि इस प्रकार है कि गोकुल में होली के त्योहार का वर्णन इस कविता में किया गया है। गोकुल की होली से भला कौन अपरिचित है। वहाँ की होली सारे विश्व में जानी जाती है। तो ग्वाल गोपाल श्री कृष्ण के साथ और गोपियां किस तरह से होली खेलती है उसी का वर्णन इसमें किया गया है। एक और विशेषता यहाँ पर कवि ने होली के त्योहार की बताई है कि अड़ोस पड़ोस में रहने वाले लोग भी यदि उनका कुछ छोटा मोटा मनमुटाव है तो उसे दूर करके होली के त्योहार को एक दूसरे के साथ प्रेम पूर्वक मनाते हैं और एक दूसरे को रंग लगाते हैं। तो आइए पढ़ते हैं कविता गोकुल के कुल के गली के गोप। गोकुल के कुल के गली के गोप गाउन के, जौ लगी कछु को कछु भागत बने नहीं। सभी ग्वाल गोपाल होली खेल रहे हैं तो उनकी शक्ल आज कुछ की कुछ ही लग रही है। उसका वर्णन शब्दों में नहीं किया जा सकता। कहे पद्माकर परोस पिछवाड़न के द्वारन के दौरी गुण अवगुण गने नहीं। अर्थात पद्माकर कहते हैं आस पड़ोस में रहने वाले लोग आज एक दूसरे के गुण अवगुण को ना देखते हुए हर किसी को गले लगा लेते हैं। अर्थात अड़ोसी पड़ोसी भी मन मुटाव दूर करके होली में प्यार से गले मिलते हैं। यहाँ वर्णन है एक गोपी का। एक गोपी श्री कृष्ण के साथ होली खेल कर आई है और उसकी चुनरी पर लाल पीला नीला हरा सभी रंग लग गया है। जब बहुत सारे रंग किसी कपड़े पर पड़ जाते हैं तो वह मटमैला रंग हो जाता है, काला रंग हो जाता है। तो लो चलित चतुर सहेली याही को कहू, निके कह निचोरे ताही करत मने नहीं। कवि कहते हैं एक चतुर चालाक सहेली है जो श्री कृष्ण के साथ होली खेल कर आई है और उसकी चुनरी अलग अलग रंगों के कारण पूरी काली हो गई है। पूरी भीगी हुई है उसकी चुनरी, किंतु वह निचोड़ कर उसे सुखाना नहीं चाहती। वह अपनी सखी से कहती है, हे सखी, इस रंग को निचोड़ कर मैं अपने से जुदा नहीं करना चाहती, क्योंकि हों तो श्याम रंग में चुराई चित चोरा चोरी। अर्थात मैं तो श्री कृष्ण के प्रेम रूपी रंग में अपना चित अपना हृदय चोरी चोरी रंग आई हूँ। बोरत तो बोर्यो पै निचोरत बने नहीं। अर्थात मैं डुबोना तो खुद को चाहती हूँ इस रंग में, किंतु अपनी चुनरी को निचोड़कर इस रंग को अपने आप से जुदा नहीं करना चाहती। तो यही विशेषता है इस काव्य की कि इसमें ब्रज की होली का सुंदर वर्णन किया है। यहाँ श्याम रंग में श्लेष अलंकार है क्योंकि श्याम रंग के दो अर्थ हैं। एक अर्थ है श्याम अर्थात श्री कृष्ण का प्रेम रूपी रंग और दूसरा श्याम रंग अर्थात चुनरी पर विविध रंगों के पड़ने के कारण चुनरी काले रंग की हो गई है। तो यह थी कविता गोकुल के कुल के गली के गोप। उम्मीद करती हूँ यह कविता आपको समझ में आ गई होगी। यदि आपको कोई भी शक या सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में प्रश्न पूछ सकते हैं। अगली कविता में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।